नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ, मैं एक गीजर के बारे में बताने वाला हूँ जो हमारे घर में लगाए जाते हैं गीजर बाथरूम के अंदर। तो उनमें क्या होता है दोस्तों, कई बार क्या होता है कि उसे हम ऑन करते हैं तो हमारी एमसीबी है वो ट्रिप हो जाती है और हमारे जो फ्यूज़ है उड़ जाता है और पानी में करंट भी आता है। तो इसका कारण क्या होता है वही पूरी जानकारी आज आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं कि अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन ऐसे ही आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको गीज़र के बारे में बताने वाला हूं कि गीज़र में फ़ॉल्ट हो जाता है तो उसमें क्या कारण होता है, किस तरह से ये फ़ॉल्ट आता है। जो भाई रिपेयर करते हैं वो तो जानते हैं, बल्कि रिपेयर नहीं करते उनको नहीं पता होता कि जैसे कि घर में हमारे लगा हुआ है तो हमको पता नहीं कि इसमें क्या दिक्कत हुई है। तो दोस्तों अभी इस गीज़र के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसमें फ़ॉल्ट है। जैसे इस गीज़र को ऑन करते हैं एमसीबी ट्रिप हो जाती है या फ्यूज़ भी उड़ जाता है। तो इसमें क्या कारण हुआ है मैं आपको एक बार टेस्ट करके बता देता हूँ कि इसका कारण कि ये किस तरह से एमसीबी ट्रिप होती है। तो मैं एक बार आपको मेरा बोर्ड है वो चालू करके दिखा देता हूँ। तो मैं इसे एमसीबी को चढ़ा देता हूँ और ये लाइट ऑन हो चुकी है दोस्तों। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस गीज़र की जो पिन है, तो ये देखिए ये पिन है। तो इसके मैं जैसे ही सप्लाई टच करता हूँ तो ये एमसीबी ट्रिप हो जाती है। तो मैं आपको चला के एक बार दिखा देता हूँ इसको। तो मेरे पास यहाँ पर पावर आ रहा है, सॉरी ये प्लग नहीं लगेगा तो मैं दूसरा वायर इस पर लगा देता हूँ। तो दोस्तों मैंने वायर लगा दिया है और अब ये वायर मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। ये देखिए पहले मैं स्विच को ऑफ कर लेता हूँ और फिर मैं इसमें लगाता हूँ। तो अब मैं चलाता हूँ। तो अभी मेरे वहाँ पर ऑन नहीं किया हुआ है तो मैं इसे ऑन कर देता हूँ एक बार। दोस्तों मैंने प्लग चालू कर दिया है। तो अब मैं इसको स्विच को ऑन करता हूँ। ये देखिए ये एमसीबी गिर चुकी है, यानी कि मेरा जो बल्ब है वो रेड हो चुका है। यानी कि आपको मैं सप्लाई दिखा देता हूँ। ये देखिए एमसीबी ट्रिप हो चुकी है। ये देखिए ये गिर चुकी है यहाँ से। मैं जैसे इसको ऑन करता हूँ ये फिर से ये देखिए इस तरह से ये फिर से गिरने लगे। तो दोस्तों इसमें फ़ॉल्ट क्या है तो मैं इसको हटा देता हूँ एक बार और फिर इसकी सीरीज टेस्टिंग करते हैं कि इसमें बॉडी अर्थ तो नहीं है। तो हम पहले बॉडी अर्थ देखेंगे इसका और फिर इसमें देखेंगे कि ये एमसीबी क्यों ट्रिप हो रही है। पहले तो हमको करंट को देख लेना है कि इसमें करंट भी आ रहा है या अर्थ तो नहीं है। तो अर्थ के लिए हमको सीरीज में लगाना होता है। तो मैं सीरीज में लगा देता हूँ और एमसीबी चढ़ा देता हूँ एक बार। तो अब मैं सीरीज आपको बताने वाला हूँ। ये देखिए सीरीज जल रहा है। तो अब हम देखते हैं, अब हम इस अर्थिंग देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये अर्थ हो रहा है, यानी इसमें अर्थिंग आ रहा है। तो ये अर्थिंग होना नहीं चाहिए। तो इसमें क्या दिक्कत हुई, एमसीबी क्यों ट्रिप हो रही है, फ्यूज़ क्यों उड़ रहा है, तो हम इसको देखेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि ये रीज़न भी एक होता है। तो सबसे पहले हमको करना क्या होता है दोस्तों, इसको ओपन कर लेता है। यहाँ पर पेच लगे हैं तो मैंने पहले से ओपन कर रखा है। इसको मैं हटा लेता हूँ एक बार। तो अब मैं इसका कनेक्शन आपको बता देता हूँ कि इसका कनेक्शन किस तरह से हुआ होता है। ये देखिए इस तरह से इसका कनेक्शन होता है। ये तो मेन है और ये वाली बत्ती कट जो थर्मोस्टेट के दोनों तरफ लगाई जाती है वो कट की होती है। जैसे ही ये से थर्मोस्टेट कट होगा तो इसको यहाँ से न्यूट्रल मिल जाएगा तो ये जल जाएगी और ये डायरेक्ट होता है दोस्तों। इस यहाँ से जैसे कि सप्लाई बंद होगी तो ये बंद हो जाएगी बत्ती। तो अब मैं इसका थर्मोस्टेट को निकाल देता हूँ एक बार और फिर इसकी हम ये है ना रोड वो चेक करेंगे कि ये रोड कहीं से फूटी तो नहीं है। इसके लिए पहले हमको कनेक्शन को इसका हटाना होता है। तो ये मैं हटा लेता हूँ एक बार। तो इसको हटाने के बाद अब हम इस थर्मोस्टेट को निकाल लेते हैं बाहर की ओर। ये ऊपर से निकलता है दोस्तों। तो इसका हम कनेक्शन यहाँ से हटा देते हैं ताकि आसानी हो जाए हमको निकालने में। तो ये निकल चुका है दोस्तों। तो अब हम इसको इन बोल्ट को खोलेंगे। ये देखिए इनको खोल लेंगे तब हमारी जो रोड है वो बाहर आ जाएगी। तो इसको खोलने के लिए हमको चाबी की ज़रूरत है। तो हम चाबी ले लेते हैं। 10-11 का जो पाना होता है उससे खोला जाएगा।
तो मैं इसको खोल लेता हूँ एक बार। तो दोस्तों हमारे बोल्ट खुल चुके हैं। तो अब हम इस रॉड को निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए हमको इससे देखना होता है। इसको थोड़ा तो ऐसे कोई निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों मैंने इस रॉड को ओपन कर लिया है, बाहर निकाल लिया है। तो अब मैं आपको इसे दिखाता हूँ आपको कि इसमें दिक्कत कहाँ पे हुई है। तो दोस्तों अब आपको मैं दिखाने वाला हूँ इसको। तो देखिए दोस्तों, ये कहीं से भी फूटी हुई नहीं है, बल्कि एक जगह से फूट गई है। ये देखिए यहाँ से ये फूट चुकी है। ये देखिए यहाँ से फूटने के कारण क्या होता है दोस्तों, ये शॉर्ट होगी, इस कारण ये करंट आ रहा था इसमें और ये ख़राब हो चुकी है। पूरी रोड ख़राब हो चुकी थी, हमको चेंज करना है ये। तो एक बात आपको मैं और बता देता हूँ दोस्तों कि इस कारण से एमसीबी ट्रिप हो रही थी और ये करंट इस कारण दे रहा था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको आने वाली हर नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे।